नमस्कार, विजिट इंडिया ट्रेवल चैनल पर आपका स्वागत है। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। पूरी जानकारी के लिए वीडियो को अंत तक देखिए। मध्य प्रदेश के शिवपुरी शहर में इतिहास, संस्कृति और प्रकृति का अद्भुत समन्वय देखने को मिलता है। शिवपुरी कभी सिंधिया राजवंश की समर कैपिटल हुआ करती थी, लेकिन आज यह फेमस ट्रेवल डेस्टिनेशन है। बारिश के दिनों में तो इसकी खूबसूरती और भी बढ़ जाती है। झीलें भर जाती है, जंगल हरे हो जाते हैं और झरने बहने लगते हैं। शिवपुरी आने वाले पर्यटकों को सबसे ज्यादा आकर्षित और प्रभावित करती है सिंधिया राजवंश की छतरियां। संगमरमर से बनी ये कलात्मक छतरियां माँ बेटे के प्रेम की प्रतीक भी मानी जाती है। दरअसल माधवराव प्रथम ने अपनी दिवंगत माता की स्मृति में यहाँ आकर्षक छतरी बनवाई और ये उम्मीद भी जताई कि उसके स्वयं की मृत्यु के बाद यहीं पर उनकी भी छतरी बनाई जाए। ऐसा ही हुआ और आज दोनों माँ बेटे की छतरियां आमने सामने बनी हुई है। इनके निर्माण में मुगल और राजपूत शैली का मिश्रण देखने को मिलता है। दोनों छतरियों का कलात्मक वास्तु वैभव देखकर दर्शक दंग रह जाते हैं। यहाँ एक जलकुंड भी बना हुआ है। शिवपुरी का इतिहास सन 1857 की क्रांति से भी जुड़ा हुआ है। यहाँ 18 अप्रैल 1859 को प्रसिद्ध क्रांतिकारी तात्या टोपे को फांसी की सजा दी गई थी। बलिदान स्थल पर तात्या टोपे की प्रतिमा भी स्थापित है। यहाँ के भदैया कुंड की प्राकृतिक छटा रमणीय है। कुंड में गिरता झरने का पानी बहुत ही सुंदर दृश्य बनाता है। शिवपुरी के माधव राष्ट्रीय उद्यान में वन्य प्राणी और पशु पक्षियों की बहुतायत है। उद्यान में एक सुंदर इमारत जॉर्ज केसल है, जिसे जीवाजी राव सिंधिया ने बनवाया था। यहाँ स्थित सांख्य झील में बोटिंग भी की जा सकती है। शिवपुरी से 20 किलोमीटर दूर झांसी रोड पर स्थित सुरवाया की गढ़ी में एक प्राचीन मंदिर है, जो भगवान शिव को समर्पित है। किंवदंती है कि यहाँ अज्ञातवास के दौरान पांडवों ने भी कुछ दिन बिताए थे। शिवपुरी से 50 किलोमीटर के दायरे में सुल्तानगढ़ झरना, पावा झरना और बूरा खान झरना देखने लायक है। बारिश के दिनों में यहाँ का प्राकृतिक दृश्य बहुत सुंदर लगता है। विजिट इंडिया ट्रेवल चैनल पर रोज नए वीडियो देखने के लिए कृपया लाल रंग के सब्सक्राइब बटन एवं घंटी के बटन पर क्लिक कीजिए। वीडियो शेयर कीजिए और कमेंट्स दीजिए। धन्यवाद।